जब ठंडी का मौसम ऐसा आए और ये रहा मेरा कपड़ा जिसमें मैं छींक रही हूँ, और उसके बाद में फ्लू हो गया, तो उसके बाद में जब आपको सर्दी खांसी हो तो देखो किस तरह लोग आपसे भागते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। जब फ्लू आती है तो लोग इस तरह भाग जाते हैं आपसे, आपके पास से। इस दोनों में पूरा मेरा वायरस है सर्दियों का। क्या करूँ? ओह नो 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 नो।